हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आज का व्लॉग यहाँ से स्टार्ट हो रहा है कि हम लोग जा रहे हैं नर्सरी, कुछ और प्लांट्स की शॉपिंग करने, कुछ और पौधे शौधे लेते हैं और चलते हैं, कुछ देखते हैं और क्या क्या नए प्लांट्स हैं। अपने गार्डन के लिए लेते हैं। नूर सकीना को आजकल प्लांट्स का बहुत शौक हुआ हुआ है, गार्डनिंग का बहुत शौक हुआ हुआ है। मुझे ये शौक उनका अच्छा लग रहा है। अच्छी बात है, अच्छी सी ग्रीनरी हो, बहुत अच्छे अच्छे फूल हों तो बहुत अच्छा घर लगता है, बहुत खूबसूरत लगता है। सो मैं इस शौक़ में उनके साथ हूँ, तो ये लाजमी लेने चाहिए, अच्छा लगेगा। अब जल्दी से वहाँ चलते हैं। 20 minutes later. कौन से प्लांट्स लेने हैं नूरी सकीना ने? मैंने पिंक कलर के लेने हैं। मैंने ग्रीन कलर के वो वाले लेने हैं। इतनी प्यारी सी क्यूट फ्लावर देखो। वो देखो पिंक कलर। और पीछे मेरे फेवरेट फ्लावर लग रहे हैं। आओ मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। कौन से वाले? चलो दिखाओ। आहिस्ता बोलते हैं। चलो उधर चलो, चलो उधर चलो। ये तो ले गए थे ना, अब डिफरेंट वाले लेने हैं। हाँ, ये वाले नहीं थे, ये बहुत अच्छे हैं। ये वाले भी ले लेते हैं और वो आगे पर्पल वाले भी। और कुछ ये वाला भी अच्छा है नूरे, ये वाला उधर गाड़ी में भी आ जाएगा। ये वाला बड़ा प्लांट अच्छा लगेगा ना, कलरफुल भी लेते हैं, वो तो फ्लावर्स हो जाएंगे ना, वो भी लेंगे। यहाँ से ये व्यू इतना प्यारा लग रहा है मुझे। दिस इज सो ब्यूटीफुल। नहीं, डिफरेंट होने चाहिए ना, ये सब नहीं हमने ये वाले ले लिए हैं, 1 2 3 4 और ये 5।
साफ करवा लो ना ताकि हमने ये सारे पौधे ले लिए हैं, ये भी और ये सारे बैग्स वाले भी। ये वाला भी क्यूट है, बहुत अच्छा। ये वाला नहीं, हम ये वाला ले रहे हैं। नहीं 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 नहीं, Tomorrow. FAN ना। पेन पेन BAT बैग पी नहीं। पकड़ो पकड़ो, कोशिश तो करो। आप आगे जाके पकड़ोगी ना? मुझे आगे से पकड़ने का डर लगता है। नहीं कुछ कहते, वो देखो कितने क्यूट से हैं। आगे से पकड़ो। प्रिंस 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 लूसी भाग गई है। लूसी मुझे तो मिल गए ब्लैक वाले। मुझे भी मिल गए। ब्लैक और व्हाइट में रहते हैं। ब्लैक वाले को ढूंढते हैं, वो अंदर घुस गया। ये चलो बाहर निकलो बाहर निकलो। इनकी मैं ट्रेनिंग करवा रही हूँ। भागे भागे, ये ज्यादा तेज भागते हैं। वो देखो कितना तेज भागा। भाई आगे से। यहाँ पे हैं हमारे पैरेट्स। अब इनको बताऊंगी कहाँ लगने। वो रिप्ले वाली टेबल पर ही ना रखते हैं। वो टेबल से भाग जाएंगे फौरन। नहीं भागने दे। वेट काट दे हाथ लगाए वेट काट प्रेस नहीं करना, आराम से ओके, आराम आराम से, वो डरे नहीं। इसका सांस कुछ you